सबसे पहले हम कोई भी बर्तन रख देंगे, जो भी आपके पास बर्तन हो, चाहे छोटी पतीली हो या फिर कोई भी बोल हो, सो जो कुछ भी है, या फिर आपका पैन हो कोई भी। उसके बाद फिर हम 2 कप पानी डालेंगे। फिर इसके बाद हम इसको बॉईल करेंगे, बॉईल करने के लिए छोड़ देंगे। अब हमारा पानी जो है वो बॉईल होने लग गया है। सो अब ये बॉईल हो रहा है। उसके बाद हम क्या करेंगे कि फ्लेम को कम कर देंगे, क्योंकि जो कुछ भी हम इसमें मसाले डालेंगे तो वो क्या होगा, अगर फ्लेम हाई रहेगी सो आपका हाथ जलने का डर है। तो सबसे पहले हम फ्लेम कम कर देंगे। फ्लेम कम करने के बाद ये थोड़ी सी हल्दी, जैसी क्वांटिटी आपके पानी की है उस हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये हल्दी डाला। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है सेंधा नमक, ये है अजवाइन, दालचीनी पाउडर, या अगर दालचीनी पाउडर नहीं तो उसको क्रश करके आप खल में या मिक्सर में किसी भी उसमें आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मैंने एक्चुअली पाउडर बना कर रखा है। ये हैं तुलसी लीव्स, ड्राई तुलसी लीव्स है, क्योंकि रेगुलर तुलसी लीव्स डेली जाकर लेकर आना पॉसिबल नहीं है, इसलिए मैंने लेकर इसको सुखा लिया है। सुखाकर इसको क्रश करके एक डब्बे में रख लिया है। तुलसी ड्राई लीव्स हो गई तुलसी की। ये है ब्लैक पेपर, इट मीन्स कि काली मिर्च पाउडर। फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, चूँकि ये 2 कप पानी है तो इतना गुड़ जो है सफिशिएंट है। गुड़ मतलब जैगरी, ये थोड़ा सा गुड़ हमने डाल दिया। और लास्ट इंग्रेडिएंट है हमारा, जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, अदरक, जो कि हर घर में मिलता है। अदरक डाल दिया। इसके बाद हम इसको करीब 5 मिनट तक आप इसको लो फ्लेम पर इसको आप पकाएंगे। किसी बर्तन से आप ढक दीजिए, या किसी भी कोई भी कैप हो आपके पास, तो इसको ढक के आप 5 मिनट तक पकाइए। इसको मतलब बॉईल करना है कि इसका जो फ्लेवर है इसके अंदर आ जाए पूरी तरीके से, जो भी हमने मसाले डाले हैं। ये अब हमारा 2 मिनट हो गया है, मतलब टोटल मिला के 5 से 7 मिनट लगभग हो गए हैं। जितना पानी हो उसके अकॉर्डिंग ऐसा आपको बॉईल करना है कि वो हाफ़ हो जाए। तो मेरा भी लगभग हाफ़ हो चुका है। लेकिन क्या है कि अभी एक बार तो हम इसको गरम गरम ही बच्चे को या अपने जिसको भी सर्दी जुकाम है या कोई फ्लू है, तो या नाक से पानी आ रहा हो, आपको मतलब कंफर्ट ना फील हो रहा हो, सो ये हमने क्या किया कि ये जो है, ये जैसा कि आप देख रहे होंगे, सो ये काढ़ा अपना रेडी हो गया है पीने के लिए। सो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको लेकर इसको सिप सिप करके पिएंगे। और इसको जितना गर्म लेंगे वो आपके अंदर जाकर वो कहते हैं ना कि वो थोड़ा सा, जैसे कि इसमें सेंधा नमक है, दालचीनी है, जैगरी है और ब्लैक पेपर है। सो ये सारे जो इंग्रेडिएंट्स हैं ना, वो जब आप अंदर लेंगे तो उसमें क्या होगा कि वो जो कफ होती है, कफिंग होती है, सो अंदर जाके वो मेल्ट करता है कफ को। सो वो आपको ये बहुत रिलीफ देता है। अगर फ्लू है, आपको कहीं को थोड़ा सा फीवर है या बॉडी एक है, सो बॉडी एक में भी ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। और अगर फीवर है तो उसमें भी बेनिफिशियल है, क्योंकि मैं करके देख चुकी फीवर है। क्योंकि इसमें आप सबसे बड़ी बात है कि ये तुलसी लीव्स भी हैं, जो कि एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ हैं तुलसी लीव्स में। सो ये बहुत ही रिलीफ देता है। ये तो नॉर्मल वे में भी हमें लेना चाहिए, सो कि सीज़न वेदर इफ़ेक्ट ना करे, चेंज हो रहा है, चाहे बड़े हों, बच्चे हों, बुज़ुर्ग हों, कोई भी हो, वो सबके लिए, ये सबके लिए अच्छा है। और इसको ये आप एक दिन में कम से कम 2 से 3 टाइम लें। कई बार अगर हम गरम नहीं ले सकते हैं तो इट्स ओके, इसको थोड़ा सा ल्यूकवार्म मतलब हल्का गरम कर लें। हल्का गरम करने के बाद जो है तो तब भी हम इसको पी सकते हैं, तब भी वो ये उतना ही फ़ायदा करेगा। क्योंकि ये मैं घर में अपने रेगुलर बनाती हूँ, अपने बच्चे को भी देती हूँ, अपने भी लेती हूँ, हस्बैंड को भी देती हूँ, हमारी पूरी फैमिली इसको लेती है। सो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है, इसको ट्राई करके देखें। चलिए, मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, अगर ये आपको हेल्पफुल लगता है, सो लाइक करें, सब्सक्राइब करें
शेयर करें एंड जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरी जितनी भी वीडियो की अपडेट्स हैं वो आपको न्यू अपडेट्स मिलती रहें। सो थैंक यू, बाय, लव यू ऑल। जब तक मेरी न्यू वीडियो नहीं आती है तब तक थोड़ा वेट करिए और ये काढ़ा बनाकर पीते रहिए। बाय।